Good morning, students. Myself Divya Srivastava, and I am here to teach you English. Today, in English literature, we are going to start a new fresh poem, and the poem name is When Grandpa Was a Boy. This is poem, and this poem is written by Dorothy Walters. ठीक है, तो ये बहुत ही it's a very beautiful poem of a boy and his grandpa. So let's get started. Firstly, I will recite this poem, and after that, I will explain it to you. See. So many things were different when Grandpa was a boy. He never saw a movie and he seldom had a toy. He never soared aloft in planes, no radio had he. An auto was unusual, a downright novelty. He walked 3 miles to school each day and wrote upon a slate, and lots of things I daily eat. Young grandpa never ate. Yet he is always telling me about the good old days and how he did not exchange his youth for all our modern ways. He is sure he fished with a greater luck along his special stream, and hazelnuts were bigger in Grandpa's days, it seems. I wonder when I am Grandpa's age, if I will then enjoy the thought that things were better when I was just a boy. So, ये story है, ये story लिखी गई है Dorothy Walters के द्वारा, and ये जो Dorothy Walters है, ये आपकी एक बहुत बड़ी famous एक English literature writer कह दीजिए, एक ये teacher थी, ये पढ़ाती थी American literature and English literature, and but he took an early retirement from his teaching line and he's back to San Francisco. वहाँ पे San Francisco में आने के बाद she has written many inspirational poems, है ना, many things, and this poem, especially if I talk about this poem, so this poem expresses how everything is changed, how everything has changed from the time when grandpa was boy. Grandpa means grandfather की बात यहाँ पे हो रही है. जब grandfather boy थे तो सब चीजें कितनी ज्यादा different थी. यहाँ पे एक boy है जो अपने grandpa से बात कर रहा है, ठीक है. There is a conversation between क्या बोलते हैं, एक grandpa और उसके बेटे के बारे में, उसके son के बारे में बातें हो रही हैं आपस में. grandfather और एक बेटा लड़का बात कर रहा है, और वो ग्रैंडपा उसको बता रहे हैं कि हमारे टाइम में चीजें कितनी ज्यादा डिफरेंट थी, हमारे टाइम में क्या चीजें थी और क्या चीजें नहीं थी. वो उस बॉय को एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक है, और अपने वो ग्रैंडफादर को बहुत ध्यान से सुन रहा है. सो लेट्स सी कि ग्रैंडफादर उसके क्या क्या उसको बताते हैं. एज आई मैंने जैसे पढ़ा कि सो मैनी थिंग्स वर डिफरेंट व्हेन ग्रैंडपा वाज अ बॉय, ही नेवर सॉ अ मूवी एंड ही सेल्डम हैड अ टॉय. So when grandpa was a grandpa ने उसको क्या बताया कि when I was young, जब मैं छोटा था, when grandpa was boy, so the things were very different that time. ठीक है, what type of things? He never saw a movie. ठीक है, उन्होंने कभी भी movie नहीं देखी. grandpa कहते हैं जब मैं छोटा था, जब मैं छोटा तुम्हारी तरीके लड़का था, तो हमारे time में बहुत सारी चीजें क्या थी, different थी, differ थी इस time से. ठीक है, जैसे ही नेवर सॉ अ मूवी, उन्होंने कभी भी मूवी नहीं देखा. ही नेवर वॉच्ड अ मूवी. व्हाई? बिकॉज़ दैट टाइम आई थिंक देयर वर नो सोर्सेज ऑफ एंटरटेनमेंट, राइट, लाइक नो सिनेमा थिएटर, नो सिनेमास, नो थिएटर्स, नो ड्रामा, नो पार्क. ठीक है, सो देयर वर नो सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट, एंड दैट्स व्हाई ही नेवर वॉच्ड अ मूवी. Had he seldom had a toy. कभी कभी उनके पास क्या होते थे, toys होते थे. Seldom मतलब कभी कदार उनके पास toy होते थे, लेकिन उन्होंने कभी कोई पिक्चर, कभी कोई मूवी नहीं देखी. क्यों? क्योंकि उस टाइम में उनके पास थिएटर, सिनेमा, ये सारी चीजें उस टाइम में नहीं थी. He never soared aloft in planes. No radio had he. An auto was unusual, a downright novelty. क्या कह रहे हैं कि वो कभी भी ऊंची, उन्होंने कभी प्लेन में उड़ान नहीं भरी. ठीक है, ही नेवर फ्लू हाई इन एरोप्लेन्स. वो उन्होंने कभी भी
हवाई जहाज ने ऊंची उड़ान नहीं भरी, सोर मतलब होता है ऊंची उड़ान और अलॉफ्ट मतलब होता है ऊंची उड़ान, ठीक है, ऊपर। उन्होंने कभी ऊंची उड़ान नहीं भरी प्लेन्स में, उनके पास रेडियो भी नहीं थे। उनके पास दैट टाइम क्या था, उस टाइम रेडियो नहीं थे, उस टाइम फोन का इन्वेंशन नहीं था, टीवी नहीं थी, सारे सोर्स जो एंटरटेनमेंट के हैं उस समय पे ये चीजें नहीं थी। व्हेन ग्रैंडफादर वाज बॉय एन ऑटो वाज अनयूजुअल एंड अ डाउन राइट नॉवेल्टी। अनयूजुअल मतलब काफी विचित्र, असामान्य थी चीजें। ऑटो बहुत ही कम दिखती थी, एक दो ऑटो कभी दिख गई तो दिख गया, वो भी क्या थी, बहुत न्यू थी। डाउन राइट नॉवल्टी मतलब एकदम नयापन था कि भाई वहां पे एक ऑटो चली है या वहां पे किसी ने गाड़ी ली है, तो वो चीजें बहुत ही विचित्र थी, बहुत स्ट्रेंज थी उस टाइम के लिए, क्योंकि उस टाइम पे किसी के पास ये सारी चीजें नहीं होती थी। ठीक है, तो उन्होंने बोला कि हमने कभी प्लेन्स पे ऊंची उड़ान नहीं भरी, हमारे पास कभी रेडियो भी नहीं थे, और जो ऑटो थे वो बहुत ही कम थे, बहुत ही कम दिखाई देते थे, और वो भी क्या थे, दिखते भी वो बहुत नएपन के साथ थे। ठीक है, उस टाइम का दौर बहुत डिफरेंट था, जहाँ पे बहुत ही रेयर चीजें थी, ये ऑटो, ये रिक्शा, ये बस, ये कार बहुत ही रेयर होती थी, बहुत कम होती थी। ही वॉक्ड 3 miles टू स्कूल ईच डे एंड रोड अपॉन अ स्लेट। वे 3 किलोमीटर पैदल जाते थे अपने स्कूल, ठीक है, ईच डे, एवरी डे वो अपने स्कूल जाते थे, ठीक है, बाई वॉकिंग, पैदल। हम कैसे जाते हैं, हम बाई कार चले जाएंगे, बाइसिकल चले जाएंगे, बट वो पैदल जाते थे, और वो किस पे लिखते थे, स्लेट पे लिखते थे। लाइक यू हैव कॉपीज, यू हैव पेन, यू हैव ऑल द नेसेसरी थिंग्स, बट दैट टाइम क्या था, ये सारी चीजें नहीं थी, तो उस टाइम पे स्लेट पे और चौक से लिखा जाता था। ठीक है, स्लेट होती थी, उस पे बच्चे चौक से लिखते थे। तो हमारे जो ग्रैंडफादर थे बच्चे के, वो बता रहे हैं कि मैं 3 किलोमीटर वो पैदल जाते थे अपने स्कूल को, और वहां पे वो स्लेट पे लिखते थे। एंड लॉट्स ऑफ थिंग्स आई डेली ईट, यंग ग्रैंडपा नेवर ईट। लाइक जैसे हम डेली कुछ ना कुछ, यू नो, वी ईट डेली समथिंग न्यू, लाइक पिज्जा, बर्गर, राइट, बट दैट टाइम वी सारी चीजें नहीं थी, ग्रैंडपा के टाइम में सारी चीजें नहीं थी, तो ही नेवर एट, उन्होंने सारी चीजें नहीं खाई, यू नो, विच वी ईट एवरी डे, राइट। येट ही इज ऑलवेज टेलिंग मी अबाउट द गुड ओल्ड डेज एंड हाउ ही डिड नॉट एक्सचेंज हिज यूथ फॉर ऑल अवर मॉडर्न वेज। नाउ ग्रैंडपा इज टेलिंग लाइक अवर गोल्डन, ही इज टेलिंग अबाउट हिज गोल्डन डेज या गुड डेज, लाइक कि उनका जो चाइल्डहुड था वो कितना ज्यादा अच्छा था, या वो जो दिन थे वो कितने ज्यादा प्रीशियस थे, कितने अच्छे गुड ओल्ड डेज थे वो, है ना। और ही डिड नॉट एक्सचेंज हिज यूथ फॉर ऑल अवर मॉडर्न डेज, लाइक कि उन्होंने कभी भी, कैसे उन्होंने अपने आप को, आज जो हमारे पास सारी फैसिलिटीज है, हमारे पास मॉडर्नाइजेशन है, तो उसको देखते हुए उन्होंने अपने आप को चेंज नहीं किया। हमारे ग्रैंड फादर होते हैं घर में, हमारी ग्रैंड मदर होती हैं, बट उनको वही चीजें अच्छी लगती हैं जो उनके टाइम में होती थी। हम उनको मॉडर्न तरीके चीजें दे भी दें, फिर भी वो उससे सेटिस्फाइड नहीं होते। तो यहाँ पे पोएट ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि वो अपने गुड डे, जो उनके ओल्ड गुड डेज है, उनको वो याद कर रहे हैं, उनके बारे में बता रहे हैं, और उन्होंने अपने यूथ को, यानी अपने उस टाइम को, हमारे समय के लिए, हमारे मॉडर्न वेज के लिए उसको एक्सचेंज नहीं किया, उसको बदला नहीं। ठीक है, कि आज की चीजें मॉडर्नाइजेशन हो गया तो उन्होंने अपनी चीजें चेंज कर दी, उन्होंने ऐसा नहीं किया। ओके, ही श्योर ही फिश्ड विथ ग्रेटर लक अलोंग हिज स्पेशल स्ट्रीम एंड हेजलनट वर बिगर इन ग्रैंडपास डेज इट सीम्स। नाउ पोएट सेज कि वो श्योर है कि उन्होंने जो मछली पकड़ी, यू नो, जो बहुत ही एक धारा में या नदी में बहुत मछली पकड़ी, वो बहुत ही एक लक के साथ पकड़ी, ऐसा कहते थे कि उन लोगों को बहुत अच्छे से फिशिंग दैट टाइम पे आती थी। ठीक है, उन्होंने बोला कि श्योर ही फिश्ड विद ग्रेटर लक, उनके साथ बहुत सारा एक लक होता था जिसके साथ वो मछली पकड़ते थे, ठीक है, स्ट्रीम में, यानी कि उस धारा में वो उसको पकड़ते थे। एंड दैट टाइम क्या, क्यों थी, क्योंकि उस टाइम मछलियां होती थी। अभी क्या है, नदी में इतना ज्यादा पॉल्यूशन होता है कि उस टाइम अब हम लोग को मछली नहीं मिलती है, या हम लोग फिशिंग करने जाए तो हम लोग को बहुत प्रॉब्लम होगी, बट दैट टाइम क्या था, वॉटर वॉज क्लीन एंड जो फिश, बहुत सारी फिशेस तब होती थी, तो इजिली, यानी कि यहाँ पे पोएट कह रहा है कि ग्रैंडपा कितने लकी थे, उनके साथ कितना ग्रेट लक था कि वो आराम से इजिली फिशिंग कर लेते थे स्ट्रीम के साथ, ठीक है, अलॉन्ग विद स्ट्रीम। एंड हेजलनट वर बिगर दैट टाइम, हेजलनट मतलब होता है एक हेजल ट्री होता है,
जिसको हम हिंदी में अखरोट बोलते हैं, ठीक है, तो वो अखरोट क्या थे उस टाइम पे, वो बड़े बड़े हुआ करते थे, ठीक है, यानी कब, ग्रैंडपा के टाइम में, उनके दिनों में जो अखरोट थे, अखरोट के पेड़ होते थे वो बड़े बड़े होते थे, ऐसा लगता है, इट सीम्स राइट। आई वंडर व्हेन आई एम ग्रैंडपास एज इफ आई विल देन एंजॉय द थॉट दैट द थिंग्स वर बेटर व्हेन आई वाज जस्ट अ बॉय। अब यहाँ पे बॉय, जब सारी स्टोरी ये ग्रैंडपा ने बता दी, तो अब बॉय क्या बता रहा है, बॉय कह रहा है कि मैं आश्चर्य करता हूँ, ठीक है, आई वंडर जब मैं ग्रैंडपा की एज में पहुंचूंगा, यानी कि जब वो ओल्ड होगा, जब बॉय है वो ओल्ड होगा, तो वो एंजॉय करेगा, क्या एंजॉय करेगा, इस थॉट को एंजॉय करेगा कि वो कितने अच्छे बेटर टाइम्स थे व्हेन ही वाज यंग, जब वो बच्चा, यानी कि व्हेन आई वाज जस्ट अ बॉय, जब वो बच्चा कह रहा है कि जब मैं छोटा हूँ, अभी मैं हूँ, जब मैं ग्रैंडपा की एज में पहुंचूंगा तो मैं इस थॉट को कितना एंजॉय करूंगा कि जब मैं छोटा था तो सारी चीजें कितनी अच्छी थी। अब वो लड़का ये बात को कह रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे पोएट ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ग्रैंडपा की टाइम में कितनी ज्यादा चीजें डिफरेंट थी, एंड नाउ एवरीथिंग हैज चेंज अकॉर्डिंग टू टाइम, एंड एंड वो ग्रैंडपा अपने बेटे को, अपने सन को, ग्रैंडसन को सारी चीजें बता रहे हैं, और ग्रैंडसन क्या बोल रहा है कि जब मैं ग्रैंडपा की एज में होऊंगा तो मैं भी इन सारी चीजों को, इन सारे थॉट्स को एंजॉय करूंगा कि थिंग्स वर बेटर, थिंग्स तब बेटर थी, चीजें तब अच्छी थी जब मैं छोटा था, यानी कि वो भी फिर अपने बच्चों को वो स्टोरी अपने टाइम की बताएगा। सो दिस ब्यूटीफुल स्टोरी ऑफ ग्रैंड फादर एंड ग्रैंडसन, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल पोएम, आई होप आपको पसंद आई होगी, और ये इट्स बाय डॉर्थी वॉल्टर, आई ऑलरेडी टोल्ड यू। So this poem, When Grandpa Was a Boy, is completed here. I hope आपको ये poem समझ में आई होगी. In next video, we will start a new fresh chapter. Okay? Thank you, students.